अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं शुएब्स नॉलेजेस और मैं हूं मोहम्मद शुएब कदीर। काफ़ी दिनों बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। जी हाँ, कुछ मसरूफियात हैं, कुछ काम भी लगे हुए हैं और इसके अलावा दीगर मसरूफियात भी हैं। बाकी पढ़ाई भी है, पढ़ाना भी है और फिर काम भी है और फिर घर में सबसे छोटे होने का और एक होने का नुकसान भी है। खैर, ये मट्टी पाएँ इसको। जो हमारी वीडियो का टॉपिक है उसकी तरफ चलते हैं हम। वीडियो के टॉपिक की तरफ चलने से पहले, वीडियो का टॉपिक क्या है? छींक। जी हाँ, छींक के बारे में हम कुछ जानेंगे आज। वीडियो के इस टॉपिक की तरफ चलने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो अभी इसी वक्त चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही लगे बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। तो आइए बात करते हैं छींक की। छींक क्या है? बेसिकली छींक अच्छा, इस तरह का जो एक रिएक्शन होता है ना, उसको कहा जाता है छींक। ये होती अल्लाह तबारक व ताला की नेमतों में से एक नेमत है। क्यों? क्योंकि ये बहुत सी बीमारियों को दूर कर देती है। छींक आती है तो हमें सवाब कमाने का भी मौका मिल जाता है, हमें और हमारे साथ जो मौजूद है उसको भी। जैसे कि छींक जब आती है तो कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जो सुने वो कहे यरहमुकल्लाह। जो सुने वो ये कहे यरहमुकल्लाह। फिर जिसने छींक मारी थी जब वो उसकी बात सुने तो ये कहे यगफिरुल्लाहु लना व लकुम, अल्लाह तुम्हारी और हमारी मगफिरत फरमाए। उससे पहले वाले का तर्जुमा था, जो सेकंड पर्सन ने कहना था वो था अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी तमाम तारीफ़ें उस रब के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। आगे यहदीकुमुल्लाह आखिर में कहा जाता है, कभी कहते हैं कभी नहीं कहते, वो दूसरा जो रहमुकल्लाह कहने वाला है ना वो कहता है। फिर खैर, तो अगर देखा जाए तो इस तरह चार जुमले हैं अल्लाह तबारक व ताला की हम्द और तारीफ़ के। तारीफ़ ही होगी, इस तरह दुआ भी है इसके अंदर। सबसे पहली तारीफ़ है, उसके बाद दुआएं हैं तीन। तो दुआ करना भी इबादत है और अल्लाह तबारक व ताला की तारीफ़ करना भी इबादत है। सोचिए इससे कितनी नेकियों में इजाफा हुआ होगा दोनों की। अगर ये ना आए छींक तो ये बहुत सारी बीमारियां पैदा होती हैं। एलर्जी में छींक आती है तो उससे जरासीम जो होते हैं ना वो निकलते रहते हैं बाहर, और जो हमारा बलगम अटका हुआ होता है वो भी निकलता है। लेकिन कुछ जगह ऐसी होती हैं जहाँ छींक मारना मुनासिब नहीं होता। अभी थोड़ी देर पहले जो मैंने आपको मार के दिखाई थी वो तो बनावटी छींक थी, हकीकत में कोई छींक थी नहीं। कुछ जगहों पे छींक नहीं मारनी चाहिए। अजीब सा भी लगता है, कुछ ऐसी महफिल है वहाँ पे अगर छींक मारे अजीब सा लगता है, सबकी तवज्जो हमारी तरफ जाती है तो फिर एक अजीब सा भी लगता है। तो इससे बचने के लिए एक ट्रिक आपको बताता हूँ जो मेरी आजमाई हुई है। ये मैंने नेशनल ज्योग्राफिक पे देखी थी, तो एक प्रोग्राम आता था उसके अंदर उन्होंने उसमें बताया था। खैर ये बचपन की बात है, बचपन में देखी थी और जब से मैं ये आजमा रहा हूँ तो मुझे तो फ़ायदा हुआ है। आपका जो ये एरिया होता है ना, जब आपको छींक आने लगे ना, इसको प्रेस कर लें। छींक रुक जाएगी, अचानक रुक जाएगी थोड़ी सी। जी हाँ हाँ, एक बिल्कुल प्रेशर की होगी ना, बिल्कुल एंड पे होगी, फिर दबाएंगे तो फिर नहीं रुकेगी। जैसे पैदा हो रही है, आप यूँ दबा लें, रुक जाएगी। और यहाँ पे हाथ रख लेने से, यूँ करने से भी रुक जाती है। लेकिन ये वाला हिस्सा ज़्यादा पावरफुल है। ये आप अप्लाई करके ज़रूर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपने इसको कैसा पाया। इसके अलावा छींक, अगर आपकी नाक जाम हो रही है तो छींक आए तो उससे वो भी खुल जाती है। इसी तरह कुछ दवाएं आती है, पाउडर होता है, छींकनी भी कहते हैं उसे हम, तो उसको नाक से यूँ चढ़ाते हैं अंदर जोर लगा के, तो उससे होता है हमें ना एक साथ ही 25 से 30 छींकें आ जाती हैं। तो उससे हमारा जितना वो जमा हुआ होता है ना सारा निकल जाता है और नज़ला, सर का दर्द वगैरह काफ़ी हद तक दूर हो जाता है। तो देखा आपने, छींक अल्लाह तबारक व ताला की कितनी बड़ी नेमत है। तो जब भी आए तो अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र अदा करें और अल्लाह तबारक व ताला की तारीफ़ करें। खैर, हमेशा छींक को रोकना नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा नुकसानात हैं। अगर आप इसे रोकेंगे तो काफ़ी हद तक आपके नाक की एलर्जी वगैरह और काफ़ी कुछ हो सकता है। तो इसे ना रोकें। लेकिन कुछ जगह ऐसी होती हैं जहाँ छींक मारना मुनासिब नहीं, तो आप वहाँ पर इसको रोक सकते हैं, इस तरह जिस तरह मैंने बताया आपको। बाकी हमारी वीडियो का टॉपिक ये था। बाकी ज़िम्नन 2-3 चीज़ें मैं अक्सर हर वीडियो में तकरीबन जिक्र करता हूँ। सबसे पहले तो मुस्केप ऑनलाइन स्टोर, जहाँ से आप 100% ट्रस्ट के साथ ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। अभी कुछ ही प्रोडक्ट्स के ऊपर
अपलोड किए गए हैं, लेकिन इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बहुत सारे इसके ऊपर हर तरह की आपको चीज़ मिलेगी। जी हाँ, आप वहाँ पर बिल्कुल ट्रस्ट के साथ और बिल्कुल आराम से विदाउट एनी टेंशन आप वहाँ से परचेजिंग कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे धोखा नहीं मिलता, धोखे के अलावा बाकी आपको सब कुछ मिल जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अभी फ़िलहाल कस्टमाइज प्रोडक्ट्स उसके ऊपर मौजूद हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है आपको मैंने मुस्केब ऑनलाइन स्टोर का, www.muskeab.com MUSKAIB muskeab.com। तो आप विज़िट करें और देखें प्रोडक्ट्स, और अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर ऑर्डर कीजिएगा। ऑर्डर प्राइस जो है ना हमारे लोगों को महंगे लगते हैं, क्यों? क्योंकि क्वालिटी में फ़र्क होता है, तो क्वालिटी अच्छी होती है तो प्राइस भी अच्छी होती है। फिर तो अगर आप कुछ सामान बेचते हैं, आप किस चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, तो आप हम मुझसे कांटेक्ट करें। नीचे व्हाट्सएप पर नंबर भी मेरा मौजूद है, व्हाट्सएप लिंक मौजूद है, डायरेक्ट चैट में आपकी प्रोडक्ट हम अपनी वेबसाइट पर लगाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो और इसके अलावा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिए। इसके अलावा मुस्केब ऑनलाइन स्टोर का भी चैनल है, यूट्यूब चैनल, उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। उसका लिंक भी इंशाल्लाह नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं। और दूसरी बात, अरबिक लैंग्वेज सीखने के हवाले से मुझसे ज़रूर रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको बेहतरीन अरबिक सिखाई जाएगी। हमारे चैनल पर भी अरबिक लैंग्वेज के मुख्तलिफ कोर्सेज होते हैं, तो चैनल के साथ भी जुड़े रहिए, आपको चैनल पर ही बहुत कुछ मिलेगा। अरबिक रूट वर्ड्स आप सीखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक होगा आपका, तो आप उसको भी देख सकते हैं और बेहतरीन तरीके से अरबिक रूट वर्ड सीख सकते हैं। इसके अलावा अरबिक के हवाले से कोई सवाल हो या कोई सजेशन देना हो या कोई कमेंट देना हो या कोई चीज़ अच्छी ना लगी हो हमारे चैनल पर, तो भाई उसको ज़रूर नीचे कमेंट में बताएं। और दूसरी बात, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैं ऐसी कॉफ़ी बना रहा था, तो ऐसे ही मूड बना के वीडियो बना लीजिए उसको। तो लोगों ने कहा भाई पीछे आपको सब कुछ बिखरा हुआ नज़र आ रहा था, थोड़ा रिप्रेजेंटेशन तो अच्छी रखते। खैर हमारे चैनल का मकसद कुकिंग वगैरह है नहीं, वो वही मैं वीडियो वो कॉफ़ी बना रहा था, तो मैंने कहा कि चले थोड़ा दिखा दूं कि भाई इस तरह कॉफ़ी बनी जाती है, थोड़ा माइंड फ्रेश हो जाएगा किसी का, या कोई इस तरह सीखने वाला ना इस तरह भी सीख सकता है। लेकिन अगर आप वो वीडियो देखें और जिस तरीके से बताई गई है उस तरह बना के देखें, मज़ा ना आए तो कहिएगा फिर। चलें, इसके साथ साथ मुझे इजाज़त दीजिए। क्या क्या चीज़ें बताई? मुस्केब ऑनलाइन स्टोर, अरबिक लैंग्वेज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आज के टॉपिक क्या था? छींक मार लेनी चाहिए, लेकिन अगर रोकनी पड़े तो और मार ले तो अल्हम्दुलिल्लाह, सुनने वाला का यरहमुकल्लाह, फिर दोबारा यगफिरुल्लाहु लना व लकुम, फिर वो का यादीकुमुल्लाह। तो ये चीज़ें आपके लिए सवाब ही सवाब होगा। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने के कसीर फ़ज़ाइल हैं, तो अभी एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो को ज़रूर देखिए और इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि आपके साथ साथ दूसरे लोगों का भी फ़ायदा हो। मुझे इजाज़त दीजिए, मिलेंगे इंशाल्लाह अच्छी सी वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अयवा इलल लिक़ा, मअस्सलामा।